नमस्कार। जैसा कि आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा कि हम सर्दी जुकाम को बचने के लिए हम रंगों द्वारा किस तरीके से हम इलाज कर सकते हैं। इसका आपने पिछली वीडियो का नहीं देखा है तो इसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम देखेंगे कि सर्दी जुकाम के बाद जो हमें खांसी रह जाती है, कफ बना रह जाता है, वो हम किस तरीके से ठीक करें। इसको भी हम रंगों द्वारा ठीक कर सकते हैं। पहले आप देखिएगा कि कफ हमारा किस रंग का है, पीले रंग का है या सफ़ेद रंग का है। किसी किसी को कफ एकदम गले में चुभसा जाता है, किसी किसी को बस हल्के से ही कफ आके निकल जाता है। जिसका अगर बहुत ही सूखा कफ हो गया है, पीला कफ हो गया है, निकालने में कष्ट दे रहा है, तो आप उसको लाल रंग द्वारा इलाज कीजिए। आप राइट हैंड के स्मॉल फिंगर के मिडिल फेलेंजेस में, राइट हैंड स्मॉल फिंगर मिडिल फेलेंजेस में इस तरीके से 2 लाइंस खींच देंगे। राइट हैंड स्मॉल फिंगर मिडिल फेलेंजेस, ये आपके कफ को ढीला कर देगा। अगर आपका कफ बहुत ज़्यादा सूखा हुआ है, जो सर्दी जुकाम के बाद बना रह जाता है, ठीक नहीं होता है, कितना भी इलाज करें, कितने भी हम दवाइयाँ खा लें, इसके बाद भी ये नॉर्मल रेड कलर है, स्केच पेन है, मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसके बावजूद बुजुर्गों की जो खांसी या कफ होता है, जो एकदम छाती जकड़ी रहती है, रात में वो सो नहीं पाते हैं, उसे अगर एलोपैथी की भाषा में कहें कि लंग्स इन्फेक्शन हो गया है, तो उसमें हम रेड कलर की जगह पे वहीं पे हम ब्लैक कलर देंगे। ये ब्लैक कलर भी डॉट पेन है, जेल पेन है, स्केच पेन, मार्कर, कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ हमने रेड कलर का लाइन खींचा था, वहीं पे हम ये ब्लैक कलर की लाइन खींचेंगे। बुजुर्गों के लिए है, जो कफ जाम हो जाता है, निकल नहीं पाता है। ये विशेष ध्यान देना पड़ेगा कि हमारे कफ की टेंडेंसी कैसी है, तभी हमें उस रंग का इस्तेमाल पसंद करना पड़ेगा कि हमें ब्लैक कलर इस्तेमाल करना है या रेड कलर इस्तेमाल करना है। जितना पुराना आपका कफ है, जितना पुराना कफ होगा, आप ब्लैक कलर का इस्तेमाल कीजिए, और एक्यूट केस का आपका कफ होगा तो रेड कलर का इस्तेमाल कीजिए। इसके बावजूद आपको अगर कफ की वजह से हांफनी छूट रही है, आप सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आप सो नहीं पा रहे हैं, आप जस्ट ये मार्केट में मिलने वाली मेथी के दाने हैं, इन मेथी के दानों को एक फूल जैसा बना लीजिए, गोल सा, और मार्केट में मिलने वाले नॉर्मल पेपर टेप हैं, जो किसी भी मेडिकल की दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। इस तरीके से हम लगा लेंगे टेप में, और राइट हैंड के ही तीनों फेलेंजेस में फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, तीनों फेलेंजेस में हम ऐसे टेप काट काट के लगा देंगे। तीनों में अलग अलग, नॉट सेम। ये मेथी वाला साइड है जो फेलेंजेस में टच होना चाहिए, और रात में आप लगा के सो जाइए, सुबह एकदम कफ हल्का हो जाएगा, आपको रात को नींद अच्छी आएगी। कफ की वजह से आपकी जो कॉन्स्टिपेशन हो गया है, उसमें भी आपको आराम मिलेगा। और आपके जो कोई भी पेशेंट हो, बीपी का पेशेंट हो, डायबिटीज़ का पेशेंट हो, चाहे फिर वो इन्फेंट बेबी हो या किसी भी उम्र के कोई भी लेडीज़ जेंट्स यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपको अगर ये आराम मिलता है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ताकि लोगों को और भी ज़्यादा आराम मिले। धन्यवाद।